दोस्तों, ऐसे ट्यूब कटर का इस्तेमाल करते हैं टेक्नीशियन जो एसी और फ्रिज का काम करते हैं। तो कई बार ऐसा देखा गया है कि जब ये पुराना हो जाता है और पाइप को ख़राब करने लग जाता है, वो ख़राब इसीलिए करता है कि इसका ये जो अंदर का ब्लेड है, ये ब्लेड जो है इसकी धार ख़राब हो जाती है। और टेक्नीशियन क्या करते हैं, इसको और दबाव दे के कोशिश करते हैं पाइप को काटने की। तो जब इसका और दबाव देंगे इससे, तो पाइप को ये ख़राब कर देता है। तो इसको आप नया ना खरीदें, इसकी बजाय आप ये ब्लेड्स आते हैं अलग से, 15-20 रुपए का ब्लेड आएगा, इसके अंदर आप लगा लीजिए यहाँ से खोल के, और ये ठीक हो जाएगा। आप नया ना लें और इस ब्लेड को ले लीजिए।